हाय दोस्तों, नमस्ते। आज मैं इस बाइक का अगला टायर बिल्कुल पंचर हो चुकी है, तो इससे मैं टायर चेंज करूंगा, जिससे आप अपने बाइक के टायर चेंज कर सकते हैं। ये वीडियो देख के जिसका आपको मैकेनिक चार्ज बच सकता है, जिससे 100-150 रुपया मैकेनिक चार्ज लगता है। तो जिससे आप टायर खरीद के अपने घर पर ही टायर चेंज कर सकते हैं। वीडियो पे बने रहेगा, जिससे मैं टायर को खोल लेता हूँ। रिंग को टायर चेंज करने का बिल्कुल ही आसान है दोस्तों। इससे मैं रिंग चक्का खोल लेता हूँ, जिससे चक्का खोलने के लिए 19 नंबर 14 नंबर की रिंग रेंच की ज़रूरत पड़ेगी, जिससे आप किसी से ले सकते हैं या खरीद सकते हैं। काम चलाने के किसी से मांग सकते हैं। जैसे 19 नंबर हर बाइक में अलग अलग रेंच लगते हैं। हीरो में 19 नंबर का और 17 नंबर ओल्ड मॉडल बाइक में 17 नंबर के रेंच लगते हैं। तो इसे कर लेता हूँ। इसे थोड़ा कम देंगे तो आसानी से निकल जाएगी। सब इसे खींचेंगे, इसे ऊपर की तरफ मूव कर देना है। अब इसे खींचना है, आसानी से निकल जाएगी। आपको इसे इसके ऊपर ही रहने देना है। तो ये दोस्तों बिल्कुल टायर चक्का खोलने में कोई परेशानी नहीं होती। इस तरह से आप चक्का खोल सकते हैं, अपने घर पर ही टायर चेंज कर सकते हैं। तो इसका टायर खोल लेता हूँ। मैं इसका टायर निकाल लेता हूँ। इसे नट लगता है, 12 नंबर का नट लगता है। ये छुच्छी खोलने के लिए नोजल मिलती है, इसे आप मांग भी सकते हैं, खरीद भी सकते हैं। इस तरह से छुच्छी खोल सकते हैं। अब टायर खोलने के लिए 2 लिप्टस की ज़रूरत पड़ेगी। इसे आप किसी लोहार के पास बुनवा भी सकते हैं, या किसी से ले भी रेडीमेड भी मिलते हैं। मार्केट में आजकल रेडीमेड मिलती है, तो रेडीमेड भी ले सकते हैं आप। किसी लोहार के पास जाके बनवा भी सकते हैं। इसे सबसे पहले टायर को इसको बीट छड़ाएंगे, तभी टायर आसानी से निकल जाएगी। रिम से बीट छड़ाना हो तभी टायर आसानी से निकलेगी। तो बहुत मुश्किल होती है टायर खोलने में। कोई मैकेनिक तो ऐसे ही खोल नहीं, बीट नहीं छुड़ाता है। इससे टायर कटने की ट्यूब कटने की समस्या आती है। इसे मैं टायर बैठ के ही खोलता हूँ। कोई मैकेनिक खड़े से बहुत मुश्किल खड़े होकर खोलता है, मैं बैठ कर ही खोल लेता हूँ। वाल पिन के सामने इस बार एक लीवर फंसाना होगा। और इसके बाद फिर से टायर को ठोकेंगे, तो आसानी से बीट से हट जाएगी टायर, आसानी से बाहर निकल जाएगी। और एक लीवर को इससे फंसाएंगे, देखिए इस तरह से आसानी से खुल रही है। इस तरह से आप भी खोल सकते हैं। बाइक का टायर अपने घर पर ही चेंज कर सकते हैं। ट्यूब को निकालने के लिए पैर को रिम को दबाएंगे, वो वाल को खींचेंगे, टेप आसानी से निकल जाएगी। देखिए दोस्तों किस तरह से ट्यूब को खोला। अभी इस रिंग को खोलूँगा, टायर को
टायर करने के लिए लिफ्टर से लिफ्ट फंसाएंगे इस तरह से। रिम को एक बार से दबाएंगे, दूसरा लिफ्टर से टायर को हटाएंगे इस तरह से ठोकेंगे। दूसरे से भी हटाएंगे। इसका आसानी से निकल जाएगी। इसका टायर को ठोकेंगे दोनों साइड। हाथ से भी आप कर सकते हैं, देखिए कितनी आसानी से निकल गई। तो ऐसे आप निकाल सकते हैं। ये जो टायर है दोस्तों, ये ट्यूबलेस टायर है बाइक का, ट्यूबलेस बाइक का टायर है, ट्यूबलेस रिम का। तो इसे नॉर्मल रिंग में फिटिंग करूँगा, देखते हैं कि सेट होता है कि नहीं। वीडियो पे बने रहिएगा। ऐसे सेट कर लेता है। इस तरह से टायर लगा सकते हैं नीचे की तरफ। इसको उठाएंगे तो ये टायर लग जाएगी। थोड़ा ज़्यादा लेंगे तो नहीं फंसेगा टायर। टायर फंस के इस तरह से अब टायर कर सकते हैं। बिल्कुल फंस चुका। ट्यूबलेस टायर आसानी से लग जाती है। इसे 80/100 साइज होना चाहिए। 80/118 ट्यूब को लगाएंगे। ट्यूब लगाने के लिए वाल पिन का मुंह उस साइड रखेंगे, तभी आसानी से उसको लगा सकते हैं। इसे लगाने में मुश्किल नहीं होगी। इस तरह से उठेंगे, ट्यूब को घुसाएंगे, फंस देना है। उसका तो ये नट लगा देंगे। वो टायर को सेट करूँगा।
टायर सेट करने के लिए बॉल पिन के सामने टायर को पहले से बिठाना होगा। इस साइड बॉल पिन ये है तो इस साइड थोड़ा बिठाएंगे, इसको इस पास से खड़ा घुसाएंगे, ज़्यादा मत घुसाइएगा नहीं तो ट्यूब कटने की चांस होती है। इसको थोड़ा ट्यूब देख के घुसाइएगा, आप नए होंगे तो ट्यूब देख के ही घुसाइएगा, ट्यूब कटने की चांस होती है। इस समय इस पास वाल उठा हुआ रहता है तो इसमें बाद में इस जगह पर रिंग करेंगे, इस थोड़ा थोड़ा लेंगे। ट्यूब के चेक करके ही लगाएं टाइट, तब परेशानी हो सकता है, फिर से खोलना पड़ेगा। ज़्यादा मत घुसाएं लिफ्टर्स, थोड़ा ही घुसाएं। इसे ठोकेंगे तो बीट से बिल्कुल नीचे उतर जाएगी टायर, तो आसानी से लगाने में भी सेट हो गई। छुच्छी लगाऊंगा, इस तरह से फंसना चाहिए, ये लग जाएगा, इससे फंसता है तो ये खुलता है, अब मैं इसमें हवा डालूंगा, रिंग कैसे फिट करते हैं दिखाता हूँ आगे। देखिए दोस्तों, मैंने टायर में हवा डाल दिया है। देखिए टायर इस साइड नहीं बैठा है, ये जो पतली बीट दिख रही है ये इस साइड नहीं उठी है, तो इसे ऐसे उठाएंगे। सबसे पहले हवा को थोड़ा कम कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, हवा को मैंने कम कर दिया है। इसके बाद लिफ्टर से टायर को इस साइड, जिस साइड नहीं उठता इस साइड से लिफ्टर को घुसाकर थोड़ा ये कर देना है, आट देना है, थोड़ा आसानी से बीट निकल जाएगी। ये निकल गई बीट, थोड़ा इस साइड भी कर दूंगा, ये निकल जाएगी। इस साइड भी है थोड़ा, टायर अगर ठीक से नहीं बैठता है तो इस तरह से करके टायर भी कर सकते हैं। देखिए भी बाहर निकल चुकी है। इस साइड भी देखता हूँ, इस साइड भी नहीं है, इस साइड भी इसी तरह करूँगा। चारों ओर बीट निकल गई है, इससे हवा डालता है। इससे मैं 35 पॉइंट हवा रखूँगा, क्योंकि ये ट्यूबलेस टायर है, हार्ड टायर है। इस 30 से 35 से पॉइंट हवा रखूँगा, नहीं तो बेसी अगला चक पहिया है तो ये चलने में दिक्कत होगी। अगला चक्का में 35 से 40 पॉइंट ही रखा जाता है,
इसमें टायर फिटिंग कर लेता हूँ। अब इस चक्का को फिटिंग करेंगे। सबसे पहले ये वाला बुश यहाँ पर लगाएंगे इस साइड, इस चक्का को घुसाएंगे। अच्छा, अब ब्रेक को ढीला लेंगे। अब पहिया को ऊपर उठाएंगे। ये जो कटिंग है इसमें लगना चाहिए, इसे आसानी से बैठ जाएगी। इसको फंसाएंगे बिल्कुल वैसे, उसके आपको ठाक देंगे, आसानी से लग जाएगी। थाम देंगे, आसानी से लग गई। इस तरह से आप घर पर ही अपने बाइक की टायर चेंज कर सकते हैं, जिससे आपके 100-150 रुपये बच सकता है। मैकेनिक दुकान में लगाते तो मैकेनिक चार्ज ले बचा सकते हैं आप। इस टाइट कर देंगे। अब 14 नंबर का रेंच पकड़ के फुल टाइट कर देंगे, ब्रेक टाइट कर देंगे। प्लीज़ दोस्तों वीडियो को देख के सब्सक्राइब जरूर कर देना। बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने के लिए। इसी तरह मेरे वीडियो बनाने की और भी तरह वीडियो पाने के लिए प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब शेयर कर देना, लाइक कर देना। ठीक है दोस्तों, थैंक यू।